सत श्री अकाल दोस्तों, चैनल WK न्यूज़ उत्ते तुहाडा सारिਆਂ ਦਾ स्वागत करते हैं। तो अज गल करांगे इस वीडियो के 25 जुलाई सवेर तो दोपहर तक दे अज पंजाब दे मौसम के की हालचाल होने वाली है, तो कित्थे कित्थे मीह के आसार बने हुए हैं, तो किहड़े इलाके दरम्याने तो लैके खुश्क बने हुए हैं, तो कित्थे तो यह सारी जानकारी तुहानूं तुहाडे नाल साझी करांगे। तो जेकर तुसीं चैनल ते नवें हैं तो चैनल नूं सबसक्राइब कर लिओ थल्ले दित्ते लाल बटन ते। सो अगे वध तां जो तुहानूं मौसम संबंधी समय समय पर अपडेट मिलती रहेगी। सो अगे वधदे हैं तो गल करते हैं पंजाब के जिलों के लगभग काफ़ी जिलों के मौसम साफ तो खुश्क तो हुमस का माहौल देखने को मिलेगा। तो कई जिलों के बदलबाई के टुटमें रूप के वेखण को मिल सकती है। तो गर्मी का माहौल बनया हुआ है, तो टैंपरेचर 35 तो 36 डिग्री तक के आस पास रहेगा। सो गल करते हैं जिथे कि अज मीह के आसार बनते नज़र आ रहे हैं। तो पूर्व वाल तो इलाके उन्होंने जिलों के आपको हल्के दरम्याने मीह देखने को मिल सकता है, जिमें कि नवां शहर, माछीवाड़ा, चंडीगढ़ के नाल लगते मोरिंडा, नंगल तो इन्हां दे नाल लगते खेतरां विच इन्हां जिलों के इन्हां दे नाल लगते छोटे खेतरां दे विच हल्के तो दरम्याना मीह देखने को मिल सकता है। ज़्यादा भारी असार आप नहीं कह सकते। तो कुछ उत्तर वाल दे पैंदे इलाके ने जो उन्हां इलाकों के विच कुछ खेतरां दे विच हल्के तो दरम्याने मीह देखने को मिल सकता है। हुशियारपुर, दौलतपुर, तलवारां ते खेतर ते मकरिया ते दसूआ, पठानकोट तो सो इन्हां इलाकों के विच ते नाल लगते कुछ खेतरां दे विच हल्के तो दरम्याना मीह देखने को मिल सकता है। तो कुछ समय लई सो इन्हां उत्तरी ते पूर्वी इलाकों के विच बदलबाई दे हल्का फुल्का मीह दी बछारां देखने को मिल सकदियां ने। ते इह मीह कुछ समय लई ही होवेगा। अगे सो गल करिए पंजाब के बाकी जिलों के कई जिलों के बदलबाई के कई जिलों के मौसम साफ तो धुप देखने को मिल सकती है। उत्तर वाल पैंदे इलाके जिमें कि फगवाड़ा, जलंधर, कपूरथला, सुल्तानपुर, नकोदर, तरनताਰਨ, अमृतसर के इलाके हो गए। सो इन्हां दे नाल लगते खेतरां दे विच टुटमें रूप के बदलबाई देखने को मिलेगी। तो अगे गल करिए जो इलाके दक्षिण वाल पैंदे ने तो उन्हां जिलों के विच तकरीबन मौसम धुप वाला देखने को मिलेगा, तो गर्मी का माहौल वधेगा। सो बाकी उत्तर ते पूर्वी इलाकों के कुछ समय का मीह होगा जो देखने को मिलेगा। सो बाकी हजे ज़्यादा भारी मीह के आसार नहीं बने हैं। सो बाकी ये हुण तक की मौसम की ताज़ा रिपोर्ट। तो चैनल को सबसक्राइब जरूर कर लेना। धन्यवाद।